भाई भटिंडा से नीम कैंसर के लिए ट्रेन पकड़ी। सुबह से चलते जा रहे सुबह से चल रहे हैं। सुबह से कुछ नहीं था। अभी थोड़ा शाम का मौसम हो गया है। अभी देखो इधर देखो भाई, नून कैंसर जाना है। पता आप लोग क्या चीज के लिए जाना है? रेगिस्तान देखने के लिए जाएंगे आप लोग को। अभी देखो थोड़ा शाम हो गया है। अभी मतलब कि सुबह से चलते जा रहे हैं, सुबह से गाइस। खाला फोटो खींच लो अपना। रेगिस्तान भी आप लोग दिखाएंगे। बाकी फिर रेगिस्तान में पहुंचूंगा, तब तक के लिए मुझे फॉलो कर लो। जैसे कि हम आप लोगों को बोला था कि यही होते हैं सवेरे, रेगिस्तान में हम पहुंच चुके हैं। यही मरना और जीना, यही मंदिर और मदीना। अभी मैं वही रेगिस्तान में हूँ जहाँ के बाकी दूर दूर तक कोई भी नहीं है। हम सिंगल ही है। और इधर का देखो रेगिस्तान। देखो भाई कोई भी नहीं है भाई, हम सिंगल ही है भाई, सिंगल। तू मेरी नींदों में सोता है, रेगिस्तान में हम पहुँच गए। तू मेरे अब यहाँ से अश्कों में रोता है, धमाका होगा। सरगोशी तब तक के सी लिए है आप सुनो तो हम लोग ख्यालों